अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो बहन भाई? ठीक हो? खैरियत से हो? आज मैं आपको चिकन, भुना हुआ चिकन आपको बनाना बता रही हूँ। बहुत मज़े का बनेगा ये इंशाल्लाह। ये देखें, ये 1 किलो गोश्त है। ये देखें 1 किलो गोश्त है ये माशाल्लाह। ठीक है, और ये दही है, ये टमाटर कटे हुए हैं, ये लहसुन है चॉप किया हुआ, ये पिसा हुआ धनिया है, ये गरम मसाला है, और ये 2-2.5 चम्मच मिर्चें हैं पिसी हुई, ये नमक है, और ये हल्दी है। ठीक है, और ये प्याज कटी हुई है। ये 4 छोटे छोटे प्याज हैं, 4 कटिंग किए हुए हैं। ठीक है, अब हम इसमें ना हाई डालते हैं और बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, हमने कढ़ाई रख दी है, चूल्हे को ऑन कर दिया है। और हम अब इसमें ना ऑयल डालने लगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये 2 चम्मच हमने डाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, ये प्याज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चॉप की प्याज है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। ये 7 दफ़ा पढ़ा करें आप दिन में, किसी वक्त भी पढ़ ले जाएँ। सर पे हाथ रख के ये पढ़ा करें। सूरत कौसर से बहुत वो देखने में बहुत इजाफा हो। ये बस फ्राई हो जाएंगे इंशाल्लाह। ये देखेंगे किलो गोश्त है। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये धनिया है, देखिए धनिया डाल रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हल्दी है, ये नमक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सूख मिर्च है, ये गरम मसाला है और ये दही है। ये दही डालने के बाद ना ये पानी छोड़ देता है। अब इसे हम ज़्यादा सी देर के लिए दम पे लगाएंगे ताकि ये ना और ये चॉप किए टमाटर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक्कन रखते हैं ताकि ना ये लाइट हल्की करते हैं थोड़ी सी। ये दम दिए, ये तैयार हो जाए तो फिर आपको दिखाते हैं। ये देखें जी, भुनवा चिकन तैयार हो चुका है माशाल्लाह। ये देखें ज़बरदस्त। ये खीरे रखे हैं सलाद के लिए और ये है जी प्याज। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़, ठीक है। नए आने वाले हैं वो भी, जो पुराने हैं वो भी। हौसला अफजाई होती है। तो इंशाल्लाह फिर अगली डिश पे आपसे मिलते हैं, ठीक है इंशाल्लाह। और एंजॉय करें, खाएं आप लोग, ये ऐसे ही बनाएं आप, बहुत मज़ा आएगा आपको, ठीक है इंशाल्लाह। फिर अगली डिश पे मिलते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ने के बाद, अल्लाह हाफिज़।